पाकिस्तान भर में रवा हफ्ते मानसून की मजीद बारिशें मुतवक्के। बालाई पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और कश्मीर में दोबारा सैलाब का खदशा। दरियाओं समेत नदी नालों और नशेबी इलाकों में सैलाब का खदशा। पोटवार तलगंग नाजरीन, आज 29 जुलाई ज़ात से 2 अगस्त के दौरान इस्लामाबाद, रावलपिंडी, चकवाल, तलागंग, अटक, जेहलम, सरगोदा, लाहौर, मियांवाली, गुजरांवाला, सियालकोट, एबटाबाद, बालाकोट, मानसहरा, पेशावर, हरीपुर, नारायण कागान, बाबूसर, सवात, मर्दान, कोटली, मीरपुर, भीमबर, मुजफ्फराबाद और नीलम वैली समेत गर्दोनवाह के इलाकों में गरज चमक, तेज हवा के साथ बारिश, जबकि नशीबी इलाके ज़ेरे आब आने के खदशात भी पाए जा रहे हैं। अवाम से गुजारिश है कि बराह करम बरसाती नालों से दूर रहें और गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें।